जब एक टीरेक्स हॉलीवुड फिल्मों में दहाड़ मारता है तो उसकी आवाज हमें कुछ ऐसे बताई जाती है, मतलब कि तोड़ फोड़ भुसैल राक्षस जैसी। पर असल में सच्चाई तो कुछ और ही है, क्योंकि आजकल के साइंटिस्ट की टेक्नोलॉजी के मदद से साइंटिस्ट ने यह पता कर लिए हैं कि असली टीरेक्स की आवाज कैसी थी। लेकिन सच में ये आवाज तो बहुत ही डरावनी है।